बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मिस्टर फ़ाहिद इलेक्ट्रिक DIY। तो जैसा कि हमने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि हम इस वॉशिंग मशीन की फ़िटिंग का दूसरा पार्ट भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास इसका पोल और रूटर सेट है। अब इसकी फ़िटिंग करते हैं। ये बीच में जो हमने पोल और रूटर सेट के बीच में एक कंघी लगती है, ये वाली, ये फुल में फ़िट कर ली है। तो अब रूटर सेट इसके टॉप में फ़िट करते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि इसको किस तरीके से फ़िट करना है। ये टॉप का अंदर वाला हिस्सा है जहां हमने एक जैन लगाना है, वो भी समाद के साथ अच्छे तरीके से। इसको समाद अच्छी तरीके से लगा लेना है और टॉप के साथ भी आपने समाद लगा लेनी है। जैन को भी अच्छी तरीके से समाद लगा लेनी है ताकि लीकिंग वगैरह ना हो। तो इस तरीके से ये पूरा साइज़ इसके अंदर बना है, तो वहाँ आप इसको फिट कर सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं। अब दोबारा दूसरी साइड आपको दिखाते हैं कि बीच बैक साइड पे इसके एक जो प्लेट है लोहे टाइप की वो लगनी है और ये वाली प्लेट, और उसके बाद हमने इसका चेक नेट जो वो टाइट कर देना है और इस तरीके से ये रूटर सेट फिट हो जाएगा हमारा। तो दूसरी साइड पे आपको दिखाते हैं। इस तरीके से आपने इसको स्क्रू रेंच या पाइप रेंच से अच्छे तरीके से टाइट कर लेना है ताकि लीकिंग वगैरह ना हो। इसको आपने अच्छे तरीके से टाइट कर लेना है, ज़्यादा भी नहीं टाइट करना क्योंकि ज़्यादा टाइट करने से चेक नेट जो है वो फ्री हो जाता है। तो अब इसके ऊपर इसका व्हील यानी इसकी पुली लगाएंगे, जो बेल्ट वाली पुली होती है। तो अब इसका जो व्हील है वो सेट करते हैं यानी पुली। रूटर साइड की एक साइड पे एक टक लगा होता है, आपने वहाँ उस साइड पे लाकर इस पुली को तो वो नट टाइट कर लेना है। अगर साइड पे आप उसको टाइट करेंगे तो वो नट जो है वो फ्री हो जाएगा या पुली खुल जाएगी, तो दोबारा वो आपको दोबारा इसकी फ़िटिंग करनी पड़ेगी। तो अब इस टॉप पे रख के इसका जो लेवल है वो चेक करते हैं। ये पुली, मोटर वाली पुली और ये वाली रूटर सेट वाली पुली का लेवल एक जैसा है या ऊपर नीचे है, तो उसकी एडजस्टमेंट हम कर लेंगे, बाद में इसकी फ़िटिंग कर देते हैं। इस तरीके से आपने वो टॉप वाली साइड नीचे रखनी है और मोटर वाली साइड ऊपर रखनी है। तो अब इसको चेक करना है, बेल्ट और मोटर की पुली का लेवल आपने चेक करना है बेल्ट डालकर। तो एडजस्टमेंट उसी हिसाब से आपने कर लेनी है। इसमें कौन सा नंबर बेल्ट 28 या 29 नंबर, कि उसी हिसाब से आपने इसकी जो है वो लूजिंग या